गोइंग टू डू सम न्यूमेरिकल्स ऑन फोर्स. ठीक है, चलिए लिखिए क्वेश्चन. वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ऑफ द एक्सरसाइज ऑफ द एनसीईआरटी एग्जाम्पल. लिखिए अ फोर्स ऑफ 5 न्यूटन. राइट डाउन न्यूमेरिकल्स ऑफ फोर्स वी आर गोइंग टू डू. एक मिनट, कल हम एंगुलर स्पीड भी तो कर रहे थे, वो कंप्लीट कर लें पहले, वो कंप्लीट कर लें, देन वी विल स्टार्ट विद इट. कल हमने एंगुलर स्पीड ऑफ सेकेंड हैंड ऑफ अ वॉच फाइंड की थी. नाउ यू फाइंड एंगुलर स्पीड ऑफ, फाइंड एंगुलर वेलोसिटी ऑफ मिनट हैंड एंड आवर हैंड. आवर हैंड ऑल्सो. चलिए कौन सा फॉर्मूला यूज होगा यहाँ पर? एंगुलर वेलोसिटी, विच फॉर्मूला वी विल बी यूजिंग है दैट वी डिड यस्टरडे. ओमेगा इज इक्वल टू क्यू, नहीं है वो, दैट इज थीटा, और डब्ल्यू नहीं है, ये ओमेगा है. ओमेगा इज थीटा बाई डी. ठीक है, सो यहां पे बट हम यूज कर रहे हैं 2π बाय टाइम पीरियड. Here we are using 2π by t, not theta over time, because theta is not given, angle is not given to us. Who will tell me what is the time period of minute hand? 60 क्या? Minute hand कितने minutes में complete करती है? 60 second में? No, 60 minutes में. 1 hour में minute hand 1 round complete करती है 60 minutes. हाँ, अब इसको आप सेकेंड्स में कन्वर्ट करो. हाँ, 3600. नाउ यू पुट हियर 3600, सो योर आंसर इज 5/1800 रेडियन पर सेकेंड. नाउ योर आंसर इज 5/1800 रेडियन पर सेकेंड. All right. Now let's come to our hand. Who will tell me the time period of our hand? 160 minutes. No. One round कितने में complete करती है our hand? 12 hours. So इस केस में, our hand के केस में time period is 12 hour into, yes, 3600. Always we'll convert it into seconds. Now omega is 2π/T. Yaar, so pi by 21,600 radian per second. So you got to know how to do these types of numericals. If we know the time period, we can find the angular velocity. Fine. After this, let's write one assertion reason question based on this concept. Write down one assertion reason question. Assertion: the angular speed, the angular velocity of Earth around its axis is 1/2. This is assertion reason.
ए है कि बी है? बोथ स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, कैसे पता चला? पहले चेक करें. तो इन दीज टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस, फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल चेक, यू विल सॉल्व द आंसर एंड चेक वेदर द आंसर इज ट्रू और नॉट. पहले आपको सॉल्व करना पड़ेगा, ये एक न्यूमेरिकल है. तो लेट अस चेक एंगुलर स्पीड ऑफ अर्थ अराउंड द एक्सिस. व्हाट इज द टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन ऑफ अर्थ अराउंड द एक्सिस? 24 आवर्स. इसको आप सेकेंड्स में कन्वर्ट कर लो. नाउ फाइंड ओमेगा. When you multiply, you get 8640. वैसे पहले ना ही सॉल्व करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. Afterwards, you can solve. तो ठीक है, assertion is correct. कितनी ही है? Assertion is correct. And reason, yes, we have used this reason only. उसको solve करने के लिए यही formula use किए. तो हमारा A answer. Assertion and reason both are correct statements and reason is correct explanation for assertion. किसी को doubt इसमें? Now find angular velocity of earth around the sun. Write the next question. Find angular velocity of earth around the sun. कोई बात नहीं, कर लेंगे. क्या होता है इसका time period? What is the time taken by Earth to go once around the sun? Yes, 1 year. That is 365 day. One day is 24 hour and 1 hour is 3600 second. So this is how we'll do it. Ab inko solve kariye. कितना आ रहा है? 1 5 इट विल बी अप टू 7 प्लेसेस. 1 5 8 आ रहा है. हाँ, ये 1 5 7 6 8 तो व्हाट एवर. So whatever you are getting, that will be the answer. Okay. Now let us do some NCERT examples. Next question, assertion. क्या आपका क्या miss हुआ कुछ? बोलो. Assertion in the last question. Assertion was the angular velocity of earth around the axis is pi over 432. ये रहा लिखा तो. क्या कह रहे हो? Answer A. Both are correct and reason is correct explanation. So जितना भी आ रहा देख लेना, check कर लेना. Next is assertion. Write the assertion next. A 2 kg mass accelerating at 5 meter per second square. requires greater force than
अ 4 kg मास एक्सेलरेटिंग एट 2 m/s² एक्सेलरेटिंग एट 2 m/s² दिस इज असर्शन रीजन फोर्स इज अ पुश और पुल that can change the state of an object. Dono true hai. How first is true? How is assertion true? Which formula we will use? F is equal to ma. So, pehle hum first object ka force nikaal lete hain. For first object, m is 2 and acceleration is 5. So it requires 10 newton of force for first object. How much force is required? 10 newton. Now calculate for second object. Mass is 4 and acceleration is 2. It requires 8 newton of force. So yes, the first object requires greater force than the second object. Par humne kaun sa formula use kiya isko explain karne ke liye? That is not the reason, but otherwise the statement is correct. So both assertion and reason are correct, but reason is not correct explanation for assertion. So B is the answer. So your answer is B part. Is that okay? Next. A force of 5 newton. A force of 5 newton gives a mass m1 an acceleration of 10 m/s² and a mass m2 an acceleration of 20 m/s². 20 m/s². A force of 5 newton gives a mass m1, an acceleration of 10 m/s², and a mass m2, an acceleration of 20 m/s². What acceleration would it give? What acceleration would it give if both the masses were tied together? दोनों को अगर टाई कर देते तो क्या पहले m1 m2 निकाल लें. फोर्स इज ऑल्सो गिवेन इन बोथ द केसेस. फोर्स इज 5 न्यूटन. उन्होंने कहा है कि 5 न्यूटन का फोर्स लगाते हैं तो m1 में इतनी एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होती है, m2 में इतनी. तो यूजिंग f इज इक्वल टू ma वी कैन फाइंड m1. तो f इज इक्वल टू m1 a1 हो गया और f इज इक्वल टू m2 a2 ऑल्सो. सो फ्रॉम हियर वी कैन फाइंड m1 5 over 10, that is 0.5 kg. आपका मास m1 भी आ गया आपके पास और m2 भी आ जाएगा. ओके, m1 m2 वी हैव फाउंड. Now what is the third case? चलो कर लो, पहले इतना कर लो. Third case, both the masses are tied together now. Both the masses are tied together. What is the total mass now?
हाँ फोर्स अभी भी स्टिल इट इज 5 न्यूटन. सो व्हाट इज द टोटल मास? 0.5 प्लस 0.25, 0.75 केजी. हाँ अगेन वी विल यूज एफ इज इक्वल टू एम ए एंड वी विल फाइंड दिस एक्सेलरेशन नाउ इफ बोथ आर टाइड टुगेदर. सो व्हाट इज द एक्सेलरेशन? एफ ओवर एम. And they have not said anything about the force. That means they are not changing the force. It is still 5 newton. So, if both masses come tie, kar den, solve this. Okay, isko solve kar lo. 20/3 aa gaya. 16, 6.6. So the acceleration is 6.67 meter per second square. 6.666 आ जाएगी. तो उसको हम 67 लिख देते हैं. Got it? So have you ever opened NCERT? Such interesting examples are given in it. ठीक है. तो जब एक चैप्टर ओवर हो जाता है उसके एग्जाम्पल्स एक बार कर लिया करो न्यूमेरिकल्स. ठीक है, फॉर बेटर प्रैक्टिस. इज दिस ओके? एनी डाउट to anyone? Chaliye, one more question of exercise we are going to do. Again, it's very interesting question. Now graph is given to you. So graph ki practice bhi ho jayegi aur force ki bhi ho jayegi. Write down the question. Velocity time graph of a ball बनाइए. ड्रॉ दिस ग्राफ. हाँ, डिसेलरेशन, रिटार्डेशन. बना लो ग्राफ पहले. वेलोसिटी सेंटीमीटर पर सेकेंड, टाइम इज इन सेकेंड. चेंज हो रही है वेलोसिटी. हैव यू ड्रॉन द ग्राफ? राइट द क्वेश्चन नाउ. द वेलोसिटी टाइम ग्राफ ऑफ अ बॉल ऑफ मास 20 ग्राम. वेलोसिटी टाइम ग्राफ ऑफ अ बॉल of mass 20 gram moving along a straight line on a long table is given. Find, ये case study type हो गया ना ये question आपका. Find initial velocity, फाइनल वेलोसिटी, एक्सेलरेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड फोर्स एक्सर्टेड बाय टेबल ऑन द बॉल टू ब्रिंग इट टू रेस्ट. To bring it to rest. Question is, the velocity time graph of a ball of mass 20 gram moving along a straight line on a long table is given. मतलब कि सिंपल एक ग्राफ, जो बॉल है वो रोल कर रही है टेबल पे, धीरे धीरे वो रुक जाती है, फ्रिक्शन की वजह से रुक जाती है. तो आप ग्राफ से स्टडी करके बताइए इनिशियल वेलोसिटी क्या थी जहां से उसने स्टार्ट किया. जीरो टाइम पे जो वेलोसिटी है वो इनिशियल है. कहां से आएगी ये? तो कितनी है यू? कितनी है मतलब
20 सेंटीमीटर पर सेकेंड, यूनिट देखिए, हाँ इसको चेंज करेंगे, तो इनिशियल वेलोसिटी इज 20 सेंटीमीटर पर सेकेंड। यू मस्ट रीड, नो हाउ टू रीड द ग्राफ। जीरो टाइम पे जो वेलोसिटी है ये पार्ट, दैट इज यू, इनिशियल वेलोसिटी, गॉट इट। तो ये आप इसको कर लीजिए कन्वर्ट, 1 सेंटीमीटर इज 100 सेंटीमीटर, तो 100 से डिवाइड करोगे तो ये मीटर पर सेकेंड में हो जाएगा, तो ये आपकी आ गई 0.2 मीटर पर सेकेंड, दैट इज यू। 0.2 मीटर पर सेकेंड इज यू। फाइनल वेलोसिटी कितनी है 10 सेकेंड्स के टाइम में, कितनी है वेलोसिटी फाइनल? जीरो हो गई ना, ये देखो ये रुक रही थी, रुकते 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 ही जीरो हो गई, रेस्ट पे आ गई। वैसे ही उन्होंने बताया हुआ है, बॉल टू ब्रिंग इट टू रेस्ट, तो फाइनल वेलोसिटी इसको जीरो ही है इसकी, वी है जीरो। नाउ फाइंड द एक्सेलरेशन, टाइम कितना है ग्राफ से देख रहे हो, 10 सेकेंड, टाइम इज 10 सेकेंड, सो व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ एक्सेलरेशन, वी माइनस यू ओवर टी, करिए सॉल्व। अब नेगेटिव में आएगी रिटार्डेशन, बिकॉज ये माइनस ही आएगी, अब माइनस में आएगी, इसका मतलब दैट इज रिटार्डेशन। तो जीरो माइनस 0.2/10 -0.02 मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर, दैट इज योर एक्सेलरेशन। -0.02 मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर इज द एक्सेलरेशन हियर, गॉट इट, क्लियर है? अब हम क्या करेंगे, फोर्स निकालना है आपको, F=ma, मास इज इन ग्राम, वी शुड कन्वर्ट इट इनटू किलोग्राम, हाउ, बाय डिवाइडिंग बाय 1000, सो यू हैव सीन इन दिस क्वेश्चन, यू हैव टू डू अ लॉट ऑफ वर्क, आपको यूनिट्स का भी ध्यान रखना है साइड बाय साइड, सो मास इज 0.02, एक्सेलरेशन वी हैव फाउंड -0.02, सो हाउ मच इज द फोर्स, मल्टीप्लाई करिए, 0004 न्यूटन, एंड दिस इज अगेन नेगेटिव, रिटार्डिंग फोर्स है ये, सो दिस इज योर आंसर, ठीक है? नेगेटिव साइन शोज दैट दिस फोर्स इज आल्सो रिटार्डिंग, क्योंकि बॉडी स्लो डाउन हो रही है, एंड में रुक जाती है, जीरो हो जाती है, बॉल फ्रिक्शन की वजह से रेस्ट पे आ जाती है टेबल। सो सी, देयर वर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ दिस क्वेश्चन, ग्राफ को कैसे रीड करना है, दैट यू शुड नो। आई होप दिस इज क्लियर, कोई भी प्रॉब्लम है तो पूछ सकते हो। हाँ जी, एक्स एक्सेलरेशन मींस पॉजिटिव वेलोसिटी इज इंक्रीजिंग विद टाइम, डीसेलरेशन रिटार्डेशन मींस वेलोसिटी इज डिक्रीजिंग विद टाइम, लाइक हियर हमने एक्सेलरेशन को नेगेटिव लिखा ना, रिटार्डेशन पॉजिटिव हो जाएगी, अभी तो हमें एक्सेलरेशन ही पुट करनी थी, इज दैट फाइन? ठीक है, चलिए अनदर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बेस्ड ऑन कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम गिवन इन एनसीईआरटी, जो आपने ट्राई नहीं किया होगा, चलो ये करते हैं। अ गर्ल ऑफ मास 40 kg, अ गर्ल ऑफ मास 40 kg जंप्स विद अ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी ऑफ, जंप्स विद अ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी ऑफ 40 kg, जंप्स विद अ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी ऑफ 5 मीटर पर सेकेंड, onto a stationary cart, onto a stationary cart with frictionless wheels. एक गर्ल है, वो भागते भागते एक कार्ट है उसके ऊपर जंप कर जाती है जिसपे व्हील्स लगे हुए, ठीक है, उस पर खड़ी हो जाती है, स्केटर जैसे स्केटिंग बोर्ड है वैसे, सो जंप्स onto a stationary cart with frictionless wheels. The mass of the cart is 3 kg. Mass of this cart is 3 kg. What is her velocity?
व्हाट इज हर वेलोसिटी एज द कार्ट स्टार्ट्स मूविंग। अब वो जैसे जंप की तो कार्ट मूव करने लग जाएगा, ठीक है। एज द कार्ट स्टार्ट मूविंग, तो बताइए इसमें अब क्या होएगा। अ गर्ल ऑफ मास 40 केजी जंप्स विद अ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी ऑफ 5 meters per second ऑन अ स्टेशनरी कार्ट विद फ्रिक्शनलेस व्हील्स। द मास ऑफ द कार्ट इज 3 केजी, मास ऑफ द कार्ट इज 3 केजी, व्हाट सर वेलोसिटी एज द कार्ट स्टार्ट्स मूविंग। ये सिचुएशन है, ये देखिए बुक में, ये गर्ल भाग के आ रही है, स्केटिंग बोर्ड के ऊपर जंप कर जाती है और स्केट उसके साथ ही मूव करेगा। कॉमन सिस्टम, कंबाइंड वेलोसिटी, कुछ याद आया? हमने एक बुलेट फायर की टुवर्ड्स अ स्टेशनरी वुडन ब्लॉक, वो बुलेट उसको साथ ही ले जाती है ब्लॉक को, वही चीज हो गई यहाँ पे। सो दिस कॉमन वेलोसिटी वी आर टू फाइंड, सो लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम वी विल बी यूजिंग हियर। यू कैन सी गर्ल इज रनिंग, जंप्स ऑन टू द कार्ट एंड देन बोथ मूव विद कॉमन वेलोसिटी, वी आर टू फाइंड दैट कॉमन वेलोसिटी। तो बस इनिशियल मोमेंटम इज इक्वल टू फाइनल मोमेंटम करना है हमें। चलिए लेट अस फाइंड, सो व्हाट इज इनिशियल मोमेंटम ऑफ द सिस्टम। कार्ट तो रेस्ट पे पड़ा है, पहले गर्ल मूव कर रही है, नो नॉट जीरो मोमेंटम, इनिशियल विल बी सेम एज मोमेंटम ऑफ द गर्ल। गर्ल तो रन कर रही है ना, उसमें तो बहुत सारी एनर्जी है, तो गर्ल की मोमेंटम इनिशियल मोमेंटम है एम वी, उसका फॉर्मूला है। तो मास ऑफ गर्ल इज 40, स्पीड इज 5, ठीक है, 200 केजी मीटर पर सेकेंड, ये क्योंकि मोमेंटम गिवन है। ये इनिशियल मोमेंटम आ गई, कार्ट की कोई मोमेंटम नहीं है बिकॉज इट इज एट रेस्ट इनिशियली। अब जब गर्ल जंप कर गई, अब गर्ल भी उसके ऊपर खड़ी है, तो दोनों की कॉमन वेलोसिटी क्या है वो हमने निकालनी है। गर्ल का मास था 40 और कार्ट का 43, तो फाइनल मोमेंटम क्या है, एम इंटू वी, फाइनल मास इज 43, गर्ल प्लस कार्ट का मास कितना है 43, और ये वी हमें निकालना है, ये तो हमें पता ही नहीं है। सो फाइनल मोमेंटम इज 43 वी। बाय द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, इनिशियल मोमेंटम इज इक्वल टू फाइनल मोमेंटम, सो पुट द वैल्यूज, 200 इज 43 वी, so v is 200 upon 43। इसको सॉल्व कर लीजिए पॉइंट्स में, मीटर पर सेकंड में आपका आंसर आ जाएगा। सो ये आंसर विल बी इन मीटर पर सेकंड। फोर पॉइंट सिक्स फाइव, सो कॉमन वेलोसिटी ऑफ गर्ल अलोंग विद द कार्ट, उन्होंने गर्ल की वेलोसिटी पूछी है पर कार्ट की भी यही होगी, 4.65 मीटर पर सेकंड। तो इसका आप सेकंड पार्ट लिख लो, सेकंड पार्ट लिख लो इसका, व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ कार्ट। हाँ तो वो आप लिखोगे सेम है, पहले गर्ल की वेलोसिटी थी ना, अब आप लिख लो सेकंड पार्ट, व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ द कार्ट, तो दैट इज आल्सो द सेम 4.65, आपको याद आ जाएगा कि क्यों सेम, because they are behaving like a combined system now, so both move with common velocity, is that okay?